हाय गाइज, आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं आशा करता हूँ कि मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी। सबसे पहले गुड इवनिंग आप सभी लोगों को। आज पहला वीडियो डालने जा रहा हूँ कफ सिरप के बारे में, कोफार ए, जो एक ट्रेमेक हेल्थ केयर नामक एक कंपनी की है, जो अस्थमा एवं दमा एवं काफ़ी दिनों से खांसी आ रही हो तो कोफार ए का यूज कराते हैं। ज़्यादातर हम लोग देते हैं। बहुत अच्छा सिरप है ये, ईजली लोगों का ठीक हो जाता है 1 या 2 बार में। इसके MRP मात्र 99 रुपीज़ है। इसमें देखिए एम्प्रोक्सिल SCL 15 mg है, ग्यूवाफेना मशीन 50 mg है, मेथोल 2.5 mg है, टेब्रोटालाइन सल्फेट है 1.25 mg। फ्लेवर्ड सिरप बेस है और अच्छी पैकिंग